प्रणाम। आज हम बात करने जा रहे हैं एक बहुत गंभीर समस्या के बारे में, जो आपकी हड्डियों से, आपकी जोड़ों से संबंधित है। जोड़, जहाँ भी 2 हड्डियाँ मिलती हैं आपस में, जिनका जुड़ाव होता है, जिनमें संधि होती है, वो जोड़ कहलाते हैं। अब वो आपके घुटने में भी हो सकता है, आपके कंधे हो सकते हैं, आपकी कोहनी हो सकती है, आपकी कलाइयाँ हो सकती हैं, आपके हिप जॉइंट हो सकते हैं। अब इनमें से एक प्रकार की आवाज़ आना, जिसे हम प्राय कहते हैं कट कट की आवाज़ आना, उसके साथ ही कई बारी इसमें भयानक पीड़ा का भी अनुभव होता है। आप देखेंगे अक्सर ये जो बढ़ती उम्र के लोग हैं, जो प्रौढ़ अवस्था की ओर बढ़ रहे हैं, उनमें ये दिक्कत अधिकांश तौर पर पाई जाती है। और कई बारी ये हड्डियों से कट कट की आवाज़ आना किशोर अवस्था के बच्चों में भी मिल रहा है। जैसे आप कोई मूवमेंट करते हैं, आप एकदम से बैठ के खड़े हुए, आपने पैर सीधा किया, आप जीने चढ़ रहे हैं, तब इस प्रकार की आवाज़ का आपको अनुभव होता है। पर होता क्या है, जो कम उम्र के बच्चे हैं, उन्हें सिर्फ आवाज़ आती है, पर उसके साथ उन्हें जोड़ों में कोई तकलीफ़ नहीं होती, दर्द का एहसास नहीं होता। तब समस्या इतनी गंभीर रूप से नहीं है। अब इसका क्या कारण हो सकता है? कुछ कारणों पर मैं बात करूँगी। जो कम उम्र के बच्चे हैं, जिनको सिर्फ कट कट की आवाज़ आ रही है, उनको दर्द नहीं है, उनके अंदर वात दोष है। हमारा शरीर 3 प्रकार के दोषों से बना है, वात, पित्त और कफ। जब आपके शरीर में वात दोष, वायु दोष बढ़ा हुआ है, तब क्या होता है कि आपके जोड़ों में एयर बबल्स बनने लगते हैं, वायु के बुलबुले, और जब वो फूटते हैं तब इस प्रकार की आवाज़ आपको आती है। अब जो प्रौढ़ अवस्था के लोग हैं, उनमें हमारी ये जो घुटने की कटोरियाँ हैं, जो जोड़ हैं, उनमें एक प्रकार का तरल पदार्थ पाया जाता है। जब वो उम्र के साथ वो तरल पदार्थ क्षीण होने लगता है, तब क्या होता है, हड्डियाँ आपस में रगड़ खाने लगती हैं। उनके घिसटने से, आपस में रगड़ खाने से, घर्षण होने से आपको इस प्रकार की आवाज़ भी आती है, साथ ही जोड़ों में दर्द भी होता है। दूसरा, कैल्शियम की अत्यधिक कमी होना, विटामिन डी की कमी होना, डी में भी स्पेशली विटामिन D3 की कमी होने के कारण आपको हड्डियों की कमज़ोरी, इसके साथ ही प्रतिरोधक क्षमता की कमी होना, शरीर में बहुत ज़्यादा थकान का अनुभव होना, ब्रेन के भी तंत्र का कमज़ोर हो जाना, नींद ठीक से ना आना, हड्डियों का जल्दी टूट जाना, इन सब समस्याओं का आपको सामना करना पड़ता है। और अगर आपने समय रहते ध्यान नहीं दिया, तो यही समस्याएं, गठियाबात हुआ, वात दोष का बढ़ना हुआ, आर्थराइट्स हुआ, ये गंभीर रूप से आपके सामने आने लगती हैं। तो हम बात करते हैं इनका उपचार क्या है, इनका निदान क्या है। तो बहुत सरल तरीके से, आयुर्वेदिक तरीके से, होम रेमेडी के रूप में हम बात करेंगे, क्योंकि एलोपैथी इसका कोई इलाज नहीं है। वो और अपने साथ 10 तरह की दिक्कतें लेकर आता है, जो हमारे शरीर पे भी, शरीर के अंगों पे बहुत बुरा प्रभाव डालता है। तो हम बहुत प्राकृतिक तरीके से बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अपनी हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप विटामिन डी लें। अब उसका सबसे बेहतरीन सोर्स क्या है, उसका बहुत प्राकृतिक सोर्स क्या है? सूर्य। प्रतिदिन सुबह के समय जब सूर्य निकलता है, बहुत तेज़ उसकी धूप नहीं होती, जैसे सुबह आप 7 बजे से लेकर 9 बजे तक का समय, अब तो सर्दियां आ रही हैं, कोई समस्या नहीं है, आप दिन भर भी धूप में, जब भी आपका हृदय करे, जब तक धूप है, आप उसमें बैठ सकते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको धूप में बैठना है। प्रतिदिन आधा घंटा, कम से कम आप 15 से 20 मिनट बैठिए, अगर आप चाहते हैं आपकी हड्डियों में अच्छी तरह से विटामिन डी पहुँचे, आपकी हड्डियाँ मजबूत हो। तो कम से कम 15-20 मिनट से लेके, मैं तो कहती हूँ आधा घंटा आप बैठिए, आधा से 1 घंटा आप प्रतिदिन धूप में बैठिए। उससे क्या होगा, आपकी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी, आपकी हड्डियों को बल मिलेगा, आपको जो दर्द रहता है और आपके शरीर में जो ये आवाज़ आती है, उस समस्या से आपको निजात मिलेगा। फिर आपको, अगर आप पुरुष हैं, तो आप प्रयास कीजिए कि आप खुले बदन पर सूर्य की किरणों को आने दें, और यदि आप स्त्री हैं, तो आप कुछ हल्के वस्त्र पहनकर सूर्य के समक्ष बैठें। उसमें भी अगर आपके जो नाभि का हिस्सा है, अगर आप उसको खोलकर, जैसे स्त्रियां साड़ी पहनती हैं, तो प्रायः ये हिस्सा खुला रहता है, तो आप नाभि, जो हमारी ये नाभि है, बहुत अच्छे से सूर्य की किरणों को अवशोषित करती है, तो ये हिस्सा आपका खुला रहे। ठीक है। और अब दूसरी बात, ये तो मैंने बहुत महत्वपूर्ण बात बताई, बहुत ज़रूरी है कि आप
आपको धूप में प्रतिदिन बैठना ही बैठना। अगर आप चाहते हैं आपकी हेल्थ अच्छी रहे, आपकी हड्डियां लंबे समय तक मजबूत रहें, आपको दर्द से निजात मिले, तो प्रतिदिन नियम बनाइए कि आपको धूप के सामने बैठना ही बैठना है। और विटामिन डी के सप्लीमेंट भी आते हैं और बहुत से फूड्स में ये पाया जाता है, तो आप इसके लिए आयुर्वेदिक सप्लीमेंट भी ले सकते हैं। इसके साथ ही जैसे फूड आप विटामिन सी जो संतरे में बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है, उसके साथ ही विटामिन डी भी पाया जाता है। आप संतरे को डेली उसके जो रस है, उसका जो जूस है, उसको अपने नाश्ते में सुबह के टाइम शामिल कीजिए। किक स्टार्ट की तरह इसको आप शामिल कीजिए। दूसरा आपका केला हुआ, केला बहुत अच्छा सोर्स है, तरबूज में भी पाया जाता है, इसके साथ ही पपीते में भी इसकी मात्रा पाई जाती है। हम फूड की बात करें तो जो हमारा साबुत अनाज है, जिसमें बहुत आपका दलिया है, उसमें बहुत अच्छी मात्रा में ये विटामिन डी पाया जाता है। इसके साथ ही अगर हम दूसरे कंटेंट में बात करें, नॉनवेज कंटेंट में बात करें, तो मछली में ये बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। और जो फ़िश ऑयल है उसमें इसकी मात्रा बहुत अच्छी रहती है। इसके साथ ही अंडा हुआ, अंडे में भी विटामिन डी की बहुत अच्छी मात्रा रहती है। अगर आप नॉन-वेज लेते हैं तो आप इन चीज़ों को ले सकते हैं, और अगर आप वेज हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा है, आप डेयरी प्रोडक्ट्स लीजिए, दूध है, दही है, और इसके साथ ही जितने भी सोया प्रोडक्ट्स हैं आप उनको लीजिए। आप फ्रूट्स लीजिए, जिसमें केला भी विटामिन डी का बहुत अच्छा सोर्स है, दलिया लीजिए। अब हम बात करते हैं कि दूसरा आपको क्या करना है। गुड़ और चना, गुड़ पे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया है। गुड़ में आपका फास्फोरस, कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन, विटामिन डी और जितने भी तरह के B12, बहुत तरह के आपको पोषक तत्व मिलते हैं। आप गुड़ और भुना हुआ चना, आप भुना हुआ चना और गुड़ अपनी डाइट में प्रतिदिन शामिल कीजिए। ये आपकी हड्डियों को बहुत मजबूती प्रदान करेगा, आपकी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाएगा, इसके साथ ही आपके रक्त का शोधन करेगा, आपके डाइजेशन सिस्टम को इम्प्रूव करेगा, खाना अच्छे से डाइजेस्ट होगा, अच्छे से आपकी बॉडी जो भी बचा हुआ आपकी गंदगी है बॉडी में से, उसको अच्छे से डिटॉक्सिफाई कर पाएगी। और जितना खाना आप खाएंगे उसमें से जो भी पोषक तत्व हैं वो बहुत अच्छी तरीके से आपके ब्लड में जाएंगे और आपको ऊर्जा प्रदान करेंगे। इसके साथ ही तीसरी बात आपको क्या करनी है, बहुत इम्पॉर्टेंट, मैंने पहले भी एक वीडियो मेथी दाना पे बनाया था। आपको मेथी दाना अपनी डाइट में शामिल करना है। किस प्रकार से करना है, 1 चम्मच मेथी दाना आपको लेके एक छोटे गिलास में रात को भिगो देना है। सुबह उठने के बाद आपको उस गिलास का जो पानी है उसको कंज्यूम कर जाना है, और जो मेथी दाना है जो जेल फॉर्म में हो जाएगा, उसकी टाइटनेस ख़त्म हो जाएगी, आपको उसको चबा चबा कर खाना है। जो लोग चबा कर नहीं खा सकते, जिनके दांतों में समस्या है, वो उसको निगल सकते हैं पानी के साथ। आपको नहीं चबा कर खाना, आप निगल भी सकते हैं। ये आपके वात दोष को कम करता है। इसके साथ ही साथ जिनको कफ दोष है, ये कफ दोष को भी बैलेंस करता है। पित्त दोष वालों के लिए ये ठीक नहीं है, बट अभी जैसे कहा जाता है मेथी की तासीर गर्म है, अब सर्दियाँ आ रही हैं, बहुत अच्छा समय है, आप 3 महीने तक इसको कंज्यूम करके देखिए। अब इसके बाद ही हम बात करते हैं आपको क्या करना है। आप अपनी डाइट में एक और चीज़ शामिल करिए, वो है दूध। आपको रात को सोने से पहले थोड़ा गुनगुना दूध अपनी डाइट में शामिल करना है। उससे क्या होगा, आपकी जो ब्रेन का तंत्रिका तंत्र है उसको बहुत रिलैक्सेशन मिलेगा। इसके साथ ही आपको बहुत अच्छी नींद आएगी। आपके शरीर की ये कैल्शियम की कमी को भी दूर करेगा। और फिर आप इसके साथ ही केला अपनी डाइट में शामिल कीजिए। कुछ फ्रूट्स के नाम मैंने और बताए हैं। उसके साथ ही कुछ सप्लीमेंट भी हैं आयुर्वेद के, आप देख सकते हैं, जिसमें कैल्शियम की बहुत अच्छी दवाइयाँ आपको मिलती हैं, विटामिन डी की बहुत अच्छी दवाइयाँ मिलती हैं, जिसमें एक अस्थि पोषक करके भी एक दवाई आती है जो बहुत मतलब जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और जो बहुत अच्छी मात्रा में कैल्शियम का सोर्स है, आप उसको भी ले सकते हैं। और बहुत सारी इस प्रकार के सप्लीमेंट हैं आप जिनको अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की आपको ज़रूरत है। उसके साथ ही कुछ हल्का व्यायाम भी आप कीजिए, जो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बैठे बैठे आजकल हमारी जो भी दिनचर्या है वो इस प्रकार की हो गई है। हम अधिकतर बैठे रहते हैं, जिसकी वजह से हमारी बॉडी के मूवमेंट नहीं हो पाते। और आप देखिए ना, कोई मशीनरी भी है, वो रखे रखे उसमें भी जंग लग जाती है। तो बहुत ज़रूरी है कि आपकी बॉडी में मूवमेंट होता रहे, उसमें एक क्रियाशीलता, गतिशीलता बनी रहे। तो
इसी प्रकार से आपको करना है। और जितना अधिक आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे, आप इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे, उतना ही आप अपने रोगों से, जो भी गंभीर समस्या आपको भविष्य में हो सकती है, आप उनसे बचे रहेंगे। आगे मैं इसके ऊपर और डिटेल में विस्तार पे और वीडियो बनाऊंगी। अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।